डाक्तर को महंगा पड़ा भूल अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट देवा गणिबे 10 लाख टंकार दंड। छुआटी जन्म नेबा पूर्वरु जगतसिंहपुर जिला कोलोर जयपुर गाँव मनोरंजन चुली को डाक्तर जनक रिपोर्ट देथिले तांको स्त्री को सबु स्वाभाविक अछि, मात्र जन्म नेथिला दिव्यांग शिशु। न्याय पाई शिशुर माँ और बापा कंज्यूमर कोर्ट को द्वारस्थ होइथिले। अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट एवं तथ्य और कागजपत्र को तर्जमा करबा परे कोर्ट डाक्तर को दोषी पाइथिले। एणु दिव्यांग शिशु नाम 10 लाख टंकार फिक्स्ड डिपोजिट करने सह परिवार को 50,000 टंका प्रदान करने लगी निर्देश देइछन्ति। यह सह संपृक्त घरोई हस्पिटाल को मध्य तागिद करिछन्ति। सेटू अल्ट्रासाउंड में कहले आम रामा प्रताप दास पर अल्ट्रासाउंड कलु एमि 3 थर अल्ट्रासाउंड कलु। अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट भी 3 थर पुअर हेल्थ भल अच्छी। तापर आम जगतसिंहपुर मेडिकल जाइलु। सीटी गलापर सीटी प्रोब्लेम है आम क्योर डिलीवरी सीजरिंग है। सीजरिंग है पिलार हाथ गोटे ना कि गोटे गोड़ ना। सीटी गलापर थाना एफआईआर देलु। थाना भी किसी कार्य आमर कले ना। तापर आम स्नेहमयी आम समाजसेवी स्नेहमयी मैडम पाखे जोगाजोग कलु। सीटी गलापर आमर कंज्यूमर केस खाउटी कलु। ओम सार कथा हो सारा आमर केस है। केस डिग्री आसला मान्यवर कोर्ट आधे राय देइचंती 22/9 जे जो पीड़ित भिन्नक्षम पिला से 10 लाख टंकार क्षतिपूरण देवे L&P हॉस्पिटल कर्तृपक्ष नेग्लिजेंस 50,000 50,000 टंका देवे कंपेनसेशन एवं 4,000 टंका लिटिगेशन कॉस्ट करेंगे। एवं मुझे माध्यम कहना चाहूँगी जे यही भाया मेडिकल नेग्लिजेंस किंबा जेकोसी कंज्यूमर कि जे बेनिफिशियरी जे जहाँ करूँगी से जदि कौन जगह ठकामी पड़ुंट आमर जो DCDRF जगतसिंहपुर से माने आर सुजोग नहीं जो ठकामी शिकार होती से निश्चित भाव में ये भाव सुविधा पाइपर।